Hello viewers, today I am going to tell you about a C language fundamental part 3. Part 1 और 2 हम पढ़ा चुके हैं, वो वीडियो आप मेरे प्लेलिस्ट से देख सकते हैं. एनिमेशन इन सी में आपको दिया हुआ है. डेटा टाइप एंड स्टोरेज. डेटा टाइप एंड स्टोरेज आज हम पढ़ाएंगे. डेटा टाइप, सी प्रोवाइड वेरियस डेटा टाइप्स टू मेक इट ईजी फॉर प्रोग्रामर टू सेलेक्ट अ सुटेबल डेटा टाइप एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ एन एप्लीकेशन. आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से डेटा टाइप को प्रोग्रामर सेलेक्ट करता है और डेटा टाइप को प्रोवाइड करता है प्रोग्रामर. फॉलोइंग आर द थ्री डेटा टाइप्स. अब तीन तरह के डेटा टाइप्स होते हैं. पहला है प्रिमिटिव डेटा टाइप्स. In C, there are about 7 primitive data types. These data types are short, int, long, character, float, double, signed, unsigned, etc. Derived data type. Most of the time for small programs, we use basic fundamental data types in C. Int, character, float, and double. For more example, for more complex, huge amount of data, we use derived types like array, structure, union, and pointer. So, for a simple use, we use int, character, float, and double. And for complex use, we use array, structure, union, and pointer. Next is user-defined data type. User-defined variables are the variables that you define when you write a policy. You can use any combination of letters, numbers, as well variable name as long as first variable starts with a letter. You do not need to initialize variable used to store a single value such as a string or integer. There are 5 primary fundamental types. So uske liye primary fundamental types ke variable we user defined hote hain, wo hai int, character, float, double, void. Int is for integer data, character is for character data, float is for floating point numbers, and double is for double precision floating point number. Void for any type of data. और जब किसी भी तरह का data का confirm नहीं होता कि किस type का data है, तब हम void लेते हैं. Array, function, pointer, structure are derived data types. C language provides more extended version above mentioned primary data type. Each data type differs from one another in size and range. Following table display the size and range of each data type. अब जब data type है तो उसको store भी करना पड़ेगा. तो store करने के लिए उसकी different size और different range होती है और different memory की requirement होती है. Memory requirement के हिसाब से हम data को store कैसे करते हैं ये पढ़ेंगे. Storage. To store the data inside the computer, we need to first identify the type of data element we need in our program. There are different types of data which may be represented differently within the computer memory. अब different type के data के लिए different representation की जरूरत होती है और उसकी different memory की जरूरत होती है जिससे कि वो properly store हो जाए. The data type specifies two things. तो डेटा टाइप दो तरह की चीजों को स्पेसिफाई करता है. परमिसिबल रेंज ऑफ वैल्यूज दैट इट कैन स्टोर एंड मेमोरी रिक्वायरमेंट टू स्टोर अ डेटा टाइप. दो तरह के डेटा टाइप की स्पेसिफाई करने की जरूरत पड़ती है. पहला है कि कितने रेंज का डेटा है उसको जाने और वो रेंज को स्टोर करने के लिए कितनी मेमोरी की जरूरत होती है डेटा टाइप के. Using these, we can store data in a simple way as a single elements, or we can group them together and use different ways. The 5 basic data type described in following table. तो इसमें अब आपको डेटा को कैसे स्टोर करते हैं उसके लिए आपको साइज और रेंज पता होनी चाहिए. तो डेटा टाइप इंट जो है वो इंट जो है 2 byte 16 bit और रेंज इसकी 3276823276 7 है. करेक्टर के लिए 1 बाइट की जरूरत पड़ती है और 8 बिट की जरूरत पड़ती है और इसकी रेंज -128 to 128 है. फ्लोटिंग पॉइंट नंबर के लिए 4 बाइट की जरूरत पड़ती है, 32 बिट्स की जरूरत पड़ती है और
3.4e - 3.8 to 3.4e + 3.8 इसकी रेंज होती है। डबल फ्लोटिंग पॉइंट नंबर विद हाई प्रिसीशन 8 बाइट की जरूरत पड़ती है और 64 बिट लगती है, और 1.7e - 3.08 to 1.7e + 3.08 की रेंज की जरूरत होती है। अब इसमें देखिए 8 बिट होता है, तो उससे आप बिट्स के निकाल सकते हैं, रटने की जरूरत नहीं है क्योंकि फ्लोटिंग डबल में 8 बाइट है, तो 8 8 64 हो जाएगा, 4 8 32 हो जाएगा, और 1 8 8 हो गया, और 2 8 8 16 हो गया। तो अगर आपको बाइट पता है कि इंटीजर में दो करेक्टर में एक फ्लोटिंग में 4 और फ्लोटिंग डबल प्रिसीशन में 1 बाइट लगती है, तो बिट्स आप इजीली निकाल सकते हैं। और इसी तरह जब आपको बिट्स पता लग गई तो 2 to the power 8 अगर आप करिएगा तो 128 आएगा, 2 to the power 16 करिएगा तो 3268 आएगा, और इस तरह से आप परमिसिबल रेंज भी निकाल सकते हैं। और वॉइड में एनी टाइप डेटा आता है तो मैक्सिमम आपकी लिमिट रेंज डबल प्रिसीशन के हिसाब से हो सकती है, इट्स डिपेंड कि किस टाइप का डेटा उसमें आ रहा है, उस हिसाब से उसकी मेमोरी और साइज और रेंज आप निकाल सकते हैं। मेमोरी रिक्वायरमेंट ऑफ साइज ऑफ डेटा एसोसिएटेड विद द डेटा टाइप इंडिकेट्स द रेंज ऑफ नंबर दैट कैन बी स्टोर्ड इन अ डेटा आइटम ऑफ दैट टाइप, और टोटली डिपेंड करता है किस तरह का नंबर या डेटा आपके इसमें आ रहा है, उसके हिसाब से आपकी मेमोरी साइज और रेंज कैलकुलेट होती है। डेटा टाइप क्वालिफायर, अब डेटा टाइप की रेंज और साइज मेमोरी पता लग गई तो क्वालिफायर जानना जरूरी है। शॉर्ट लॉन्ग साइंड अनसाइंड आर कॉल्ड द डेटा क्वालिफायर एंड कैन बी यूज विद एनी डेटा टाइप। शॉर्ट इंट रिक्वायर्स लेस स्पेस देन इंट एंड लॉन्ग इंट रिक्वायर more space than int. If int and short int take 2 bytes, then long int take 4 bytes. अब int अगर 2 byte लेता है long, और short और int अगर 2 byte लेता है तो long int जो होगा वो 4 bytes लेगा। Unsigned bit use all bits for magnitude, therefore this types of number can be larger, can be summarized as follows. अगर unsigned है तो double space आपका use हो जाता है, unsigned और signed में फर्क होगा। देखिए इसमें signed character जब लेता है तो byte तो 1 ही लेता है, लेकिन range आपकी -128 to -127 लेगा, लेकिन unsigned जब होगा तो bytes आपकी 1 ही होगी, लेकिन रेंज आपकी 0 to 255 करेक्टर्स तक हो जाएगी। इंट और साइंड इंट, इंट में साइंड और अनसाइंड इंट 3 to 7 6 8 to 3 to 7 6 7 देगा, इंट और साइंड इंट। अनसाइंड इंट क्या होगा, उसकी जस्ट डबल हो जाएगा, 2 byte लेगा और 0 to 655 38 ले लेगा, 35 ले लेगा। अब आया शॉर्ट इंट और अनसाइंड शॉर्ट इंट, तो ये 0 to 5 लेगा ये। अब शॉर्ट साथ में लगा है तो, और अनसाइंड है इसलिए जस्ट डबल आपका इंट की वैल्यू लेता है, और अगर साइंड है शॉर्ट इंट तो -128 to 127 लेगा। इसी तरह लॉन्ग इंट और साइंड लॉन्ग इंट है तो इसकी रेंज फर्क हो जाएगी, अनसाइंड लॉन्ग इंट है तो उसकी रेंज डबल हो जाएगी। फिर फ्लोट है तो 3.4e - 38 जैसा ऊपर हमने बताया लेगा, और डबल है तो 1.7e लेगा, लेकिन अनसाइंड है तो वो ज़्यादा जस्ट डबल हो जाएगा लॉन्ग डबल में। तो इस तरह से हमारी ये रेंज स्पेसिफाई करता है क्वालिफायर के हिसाब से। इंटीजर डेटा टाइप, अब हम और नोटिस करिए कि इन सी देयर इज नो बूलियन डेटा टाइप, इसको हमें डिफाइन करना पड़ता है प्री प्रोसेसर में, जो हमने कल आपको बताया था कि प्री प्रोसेसर हम कोई भी वेरिएबल डिफाइन कर सकते हैं, तो बूलियन डेटा टाइप होता ही नहीं है सी में, तो उसको हमें प्री प्रोसेसर में डिफाइन करना पड़ता है। इंटीजर डेटा टाइप, इंटीजर इज नथिंग बट अ होल नंबर,
The range for an integer data type varies from machine to machine. The standard range for an integer data type is -32768 to 32767. Whereas we want to use an integer data type, we have placed int before the identifier such as int age. Here age is a variable of integer data type which can be used to store a integer values. क्योंकि नाम जो आपका पॉइंट में नहीं हो सकता है इसलिए एज जो है आपका पॉइंट में नहीं हो सकता है इसलिए उसको इंटीजर डेटा टाइप हम डिफाइन करते हैं. नेक्स्ट इज अ फ्लोटिंग पॉइंट डेटा टाइप. अब फ्लोटिंग पॉइंट वो डेटा टाइप होता है जिसमें डेसिमल पोर्शन आता है. द फ्लोट कीवर्ड इज यूज्ड टू रिप्रेजेंट द फ्लोटिंग पॉइंट डेटा टाइप. इट कैन होल्ड अ फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यूज व्हिच मींस नंबर इज हैविंग अ फ्रैक्शन एंड डेसिमल पार्ट. जिसमें डेसिमल पार्ट होता है वो फ्लोटिंग होता है. A floating point value is a real number that contains a decimal point. Generally, a float can hold up to 6 precision value. If the float is not sufficient, then you can make use of the other data type that can hold large floating point value. अगर floating sufficient नहीं है, तो हम double लेतेंगे और floating point से ज़्यादा value को store करते हैं. The data type double and long double are used to store a real number with precision up to 14. जहाँ पे हम floating point में 6 precision तक value लेते हैं, इसमें double में हम 14 and 18 bits representing. While using a floating point number, a keyword float double long double must be placed before an identifier. The valid examples are float division and double bank balance. अब यहाँ पे float division करने पर float लिया क्योंकि division करने पर कम value आएगी लेकिन bank balance आपका ज़्यादा हो सकता है तो उसके लिए double use करते हैं. Character data type. Character data type are used to store a single character value enclosed in a single quote. A character data type take up to 1 byte of memory space. For example, character letter K and name R, A, V, I all are character data type, and when we write backslash null character, then it will become a string. Void data type. A void data type doesn't contain or return any value. It is mostly used for defining function in C. Void display data type. अब यहाँ पे देखिए display data type एक function है जिसको void हम लोग ने define किया है. Type declaration of variable. Int main, int xy, float salary equals to 13.48. And character letter equals to k, x is equal to 25, y equals to 34, int z equals to x plus y, printf percent d z backslash n z, print percent f backslash n salary, print percent c backslash n letter, return 0. So d is for integer, f is for floating, c is for character. यहाँ पे यूज किया और इन सब चीजों को जो हम लोग ने डिफाइन किया करेक्टर सैलरी और एक्स वाई इसको जोड़ करके हम लोग ने वैल्यू इंट में निकाली उसको डिस्प्ले किया तो आउटपुट आपका आ जाएगा. आपका आउटपुट आ जाएगा 25 और 35 34 को जोड़ के 59 आ जाएगा. सैलरी हमारी जो 34 सैलरी हमारी जो 13.48 किया था वो देखिए 6 डिजिट तक आ जाएगा. 6, 7, 8, 9 डिजिट तक आ रहेगा. K इज फॉर करेक्टर. सो वी कैन डिक्लेयर अ मल्टीपल वेरिएबल विद द सेम डेटा टाइप ऑन अ सिंगल लाइन बाय सेपरेटिंग देम विद अ कॉमा. तो एक ही टाइप के डेटा को एक ही लाइन में कई कॉमा लगा करके सेपरेट करके हम डिफाइन कर सकते हैं जैसा कि कल हमने कॉमा ऑपरेटर के में एग्जांपल में बताया था.
आप प्लीज पहले के भी वीडियो देखे जिससे कि आप इसको समझ पाइए, और पहले के वीडियो जब आप देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि क्या हम बता रहे हैं, और आप ज्यादा अच्छे से समझ पाइएगा कि क्या क्या हम लोग कर रहे हैं, और आपको पढ़ने में इजी होगा। कल हम लोग वेरिएबल पढ़ेंगे, और क्योंकि बहुत बड़ा हो रहा है वीडियो और आपको समझ में भी नहीं आएगा। अब यहाँ पे जो हमने यूज किया है, ऑल्सो नोटिस द यूज ऑफ फॉर्मेट स्पेसिफायर इन प्रिंट एफ आउटपुट फंक्शन फ्लोट के लिए परसेंट एफ, करेक्टर के लिए परसेंट डी, और परसेंट सी और इंट के लिए परसेंट डी यूज किया है, और अगर कोई स्ट्रिंग होता परसेंट एस हम यूज करते। तो फॉर्मेट को स्पेसिफाई करने के लिए फॉर्मेट स्पेसिफायर हम लोग सी में यूज करते हैं। अब यहीं पे ये वीडियो खत्म करते हैं, कल हम लोग पढ़ेंगे व्हाट इज अ वेरिएबल। तो बी प्रिपेयर रिवाइज ओल्ड वीडियोस एंड अंडरस्टैंड प्रॉपरली। इफ एनी प्रॉब्लम राइट इन द कमेंट एंड आस्क मी, आई विल क्लेरिफाई योर प्रॉब्लम। थैंक यू। सो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल रतन अग्रवाल, गो टू द प्लेलिस्ट ऑफ सी and find all video which I already taught you, and please comment on video and ask your question. Follow my all social media link, join my telegram channel, go to the community and comment on the video what you next want and how you are finding my video. Thank you.